हिंदी शब्दों से वाक्य अभ्यास। पहला शब्द है हमारा पुरस्कार, एकत्रित, वकालत, उच्चारण, प्रेरणा, ससमय, अनुचित, कामना, मधुरता और नीरस। ये 10 हिंदी के कठिन शब्द हैं। इनसे हम एक एक वाक्य बनाने की कोशिश करेंगे। इसी के साथ आप लोगों से भी गुजारिश करेंगे कि अपने द्वारा बनाए गए वाक्य आप कमेंट सेक्शन में हमें लिख सकते हैं, जिससे किस तरह के लर्नर्स हमसे जुड़े हुए हैं और इस तरह की वीडियो और आप लोगों के लिए बनानी चाहिए क्या नहीं, इसकी जानकारी हमें हो सके। तो चलिए शब्दों से वाक्य अभ्यास शुरू करते हैं। पहला शब्द था पुरस्कार। पुरस्कार से मेरा वाक्य है, शिक्षा का प्रथम उद्देश्य पुरस्कार पाना नहीं होना चाहिए। दूसरा वाक्य है एकत्रित। क्रिकेट मैच से पहले सभी खिलाड़ी एकत्रित हुए। वकालत। भारत में वकालत के क्षेत्र में भविष्य बनाना बहुत कठिन माना जाता है। उच्चारण। हिंदी शब्दों का सही उच्चारण करना बहुत महत्वपूर्ण है। प्रेरणा। बड़े बुजुर्ग हमारी प्रेरणा के स्रोत होने चाहिए। ससमय। गृह कार्य ससमय से पूरा कर लेना चाहिए। अनुचित। किसी का बेवजह हक मारना अनुचित है। कामना। मेरी कामना है कि आपके द्वारा लिखे गए सभी शब्द सही हों। मधुरता। आज के समय में वाणी में मधुरता आवश्यक है। नीरस। आज के समय की कई हिंदी फिल्में नीरस हैं। इस वीडियो के अंत में आपको नीचे कमेंट कर हमें सूचित करना है कि पुरस्कार, एकत्रित, वकालत, उच्चारण, प्रेरणा, ससमय, अनुचित, कामना, मधुरता, नीरस, इन शब्दों को आपको पढ़ने में दिक्कत आती है, इनको लिखने में दिक्कत आती है, या इनके अर्थ ही आपको नहीं पता, अर्थ समझ नहीं आते हैं, या आपको ये सब चीज़ें आती है, आप ये सब वाक्य अच्छे से पढ़ सकते हैं, लिख सकते हैं और समझ सकते हैं। किस तरह के लर्नर्स हमारे साथ जुड़े हुए हैं, इसकी जानकारी अगर हमें रहेगी तो हमें आगे की वीडियोस, आगे की सीरीज़ बनाने में काफ़ी मदद मिलेगी। आपका समर्थन हमारे लिए बहुमूल्य है। कमेंट सेक्शन में अपना सुझाव अवश्य लिखा कीजिए, जिससे हमें आपके लिए बेस्ट वीडियो बनाने में मदद मिलेगी। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।